अस्सलामुअलैकुम। आज हम लोग जो है वो मैंने ये लिया है लुलु से ये लिया है। ये मुझे मिला है तकरीबन कितना 20 दिरहम अगर नज़र आ जाए। ये मैंने 20 का लिया है और इसका मैं अनबॉक्सिंग करूँगा। जो एक कहलाता है हैंड नेक, आप लोग देख सकते हैं। ये बिल्कुल जो है एक बॉक्स पैक है, ठीक है। और ये मैंने लुलु से लिया जिसमें मुझे 9 दिरहम का जो है वो कम में मिला है। तो आगे चलते हैं, देखते हैं, ठीक है। तो इसमें से एक निकला है, बॉक्स में से एक ये निकला है, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि ये ज़बरदस्त एक रॉड है और एक ये निकला है। इसके अलावा बॉक्स में कुछ भी नहीं है। मुझे तकरीबन 20 दिरहम का ये मिला है। आप लोग देख सकते हैं ये किधर है जी, 20 दिरहम ये है और 9 दिरहम का मुझे जो है ना सेव हो गए। लुलु से मैंने लिया लुलु, ठीक है। तो अभी आगे चलते हैं, इसको मैं सेट करता हूँ फिर दिखाता हूँ आप लोगों को। अच्छा जी, अब आप लोग देख सकते हैं कि ये ऐसा कुछ लगता है दिखने में और इस पर आप इसको हैंग कर सकते हैं अपने गले में और मोबाइल डाल के देख सकते हैं, ठीक है जी। तो आप लोग मेरी ऐसी अनबॉक्सिंग की वीडियोस भी देखते रहें और जो जॉब से रिलेटेड है वो भी देखते रहें। एक मैं बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो बनाने लगा हूँ, वो भी आप ज़रूर देखें, ठीक है।